Assalamualaikum, welcome back to my channel. I'm gonna try to speak a little louder because पंखा भी होने और बाहर क्या कहते हैं उसे गार्डनिंग आई गेस वो उसको घास को काट रहे हैं तो आवाज़ का मसला होगा ज़्यादा। तो मैं कोशिश कर रही हूँ कि मैं थोड़ा ऊंचा बोलूँ। आज की वीडियो जो है उसमें मैं एक किस्म का जॉब टाइप करना चाह रही हूँ। लाइक आधे लोगों को बहुत ही लेम लगेगा और बाकियों को बहुत पसंद आएगा बिकॉज इफ़ यूर अ फन लवर यू गोइंग टू लाइक इट। ठीक है, आई एम अ ह्यूज फन लवर, आई लव फन। लाइक सिंस आई वाज लाइक in 10th grade I guess I fell in love with puns and that's irrelevant information but I still said it because I'm awkward like that. Anyways, आइडिया मैंने लिया था एक ट्वीट से जिसका मुझे यूज़र भूल गया किसने की थी, लेकिन काफ़ी महीनों पहले से मैंने सोचा होगा, काफ़ी महीने पहले मैंने ये ट्वीट देखी थी तो इसलिए मैं क्रेडिट नहीं दे सकती क्योंकि मुझे याद नहीं है किसने किया था। लेकिन अगर किसी को कहीं ना कहीं हालांकि मतलब मुश्किल है कि उस तक पहुँचे, लेकिन पहुँच जाती है या किसी को पता है किसने वो ट्वीट की थी तो बता देना, फिर डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। एनीवेज, बेसिकली करना ये है कि मैं अपने दोस्तों को कॉल करूँगी और उन्हें बोलूँगी, उन्हें पूछूँगी कि क्या आपका फ्रिज चल रहा है, और जो भी वो जवाब देंगे तो आई वुड से रोक लो उससे क्यों भाग जाएगा। I guess yeah, I find it funny. Humor, you know, not my strong suit. But I hope it turns out good and some of you guys like it. Hello? Okay. We are doing camera? Okay. यार मैंने पूछना था कि वो तुम्हारा फ्रिज चल रहा है? तो रोक लो यार, भाग जाएगा। अच्छा, डू यू माइंड? अच्छा, डू यू अच्छा, this is for my YouTube channel. Do you mind if I add this? Okay, thank you. That was Fatma. She's my friend. She's like, we used to be together in APS, and then we got in touch again recently, like last year, and we've been good friends ever since. Yeah, like I even met her once. We have to meet again. This one is Fariha. We're in a group chat together. She's like the baby of the group. She was like, so she's active right now, so I'm going to call her. Hello. How are you? अच्छा, मैंने पूछना था कि तुम्हारा फ्रिज चल रहा है? मेरा क्या? फ्रिज। तुम कहोगे कि जाके पकड़ो उसे। हाँ। This is for my YouTube channel. You're supposed to say हाँ चल रहा है। हाँ चल रहा है। अच्छा ओके। अब क्या फायदा, अब खराब हो गया। हेलो यार, मैंने तुमसे बड़ी ज़रूरी बात पूछनी थी। मैंने पूछना था तुम्हारा फ्रिज चल रहा है? फ्रिज। नहीं, भाग गया। तो जाके रोको उसे। नहीं रुकूंगा, वो भाग गया, वो काफी दूर चला गया। पीछे जाओ, तुम्हारा खाना सारा चला जाएगा। जाने दो, मैंने हाँ, मैंने YouTube चैनल में ये डालना है, डाल लूँ? ओके, थैंक यू।
अच्छा, मैंने अभी लास्ट जो कॉल की थी वो अपने उसी ग्रुप के एक और दोस्त को की थी, उसका नाम है अवैस, ऑनलाइन फ्रेंड्स हैं हम। और अब मैं करने लगी हूँ साद को कॉल। साद इज़ माई जूनियर, जिसका मैंने पिछली वीडियो में बोला था। काफ़ी अच्छा दोस्त है वो भी। हेलो, हाँ साद, मैंने तुमसे बड़ी ज़रूरी बात करनी थी यार। मैंने पूछना था कि तुम्हारा फ्रिज चल रहा है? क्या चल रहा है? फ्रिज। हाँ। तो यार रोको, उसे जाके भाग जाएगा। अच्छा, अच्छा ये मैंने हाँ, ये मैंने YouTube में डालना है, डाल दूँ? सही है। Okay. Alright. So now I'm going to call this girl. We're like really close right now, and hopefully we'll remain really close. She's from Czech Republic, so I only know her online. So I'm going to call her. Her name is Danny, by the way. Daniela, but her nickname is Danny. Hi. Okay. You look so cute. You said you don't look good right now. Liar. Alright, so I had to ask you something very, very important. Yes, okay. So, the question that I wanted to ask you is, Yeah. is your fridge working? Is your fridge running? Yeah. Then stop it. It's going to run away. Well. Well. Oh. Because it's running. Yeah. Yeah. I got it. It's taking her a minute. This is for my video that I told you about. Just down. Can I add it in my video? Yes, yes. You didn't even get it. Did you get it? Yeah, I did, but I was so confused because I thought you were talking about something else, and then I remembered you were shooting a video with me, so. Okay. This is my lame ass video. This is for my lame ass video. It's fine. You're so cute. Shut up. No. You look cute. And you said you didn't. You said you don't look cute. You lied. No, I'm not. Stream Truth by Zain. मुस्तफ़ा को कॉल कर रही हूँ मैं। मुस्तफ़ा है मेरा काफ़ी अच्छा दोस्त है, बैचमेट है। उठाता ही नहीं है यार। हेलो, वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है? यार मैंने तुमसे काफ़ी ज़रूरी बात करनी थी। हाँ, पूछो। मैंने पूछना था कि तुम्हारा फ्रिज चल रहा है? हाँ, चल रहा है। तो यार रोको उसे, भाग जाएगा। यार मैंने ये YouTube की वीडियो में डालना है, डाल दूँ?
हैं? ये पूछने के लिए कॉल किया हाँ ना। हाँ बेटा अच्छा चलो ठीक है, थैंक यू। अच्छा बाय। हेलो, वालेकुम अस्सलाम। अरीबा, मैंने तुमसे काफ़ी ज़रूरी बात करनी है। मैंने पूछना था तुम्हारा फ्रिज चल रहा है? फ्रिज तो जाके रोको उसे, भाग जाएगा। चल चल के भाग जाएगा। मैंने रीबा को कॉल किया, ये रीबा थी जो वही कज़न मेरी जिसने मेरी लास्ट वीडियो में काफ़ी हेल्प किया है, काफ़ी क्लोज हैं हम। मैसेंजर इज़ बेटर देन इंस्टाग्राम बिकॉज आई कैन कॉल पीपल देयर ईजीली एंड दे पिक अप। ओके, आई एम कॉलिंग एमन। एमन इज़ माई बेस्ट फ्रेंड बचपन से, जो कि हम लोग सेम कॉलोनी में रहते हैं। हेलो। मैंने मैंने तुमसे काफ़ी ज़रूरी बात करनी थी, पूछना था। मैंने पूछना था तुम्हारे घर फ्रिज चल रहा है? नहीं, मैंने उसे पकड़ी नहीं जा रहा वो कहीं। भाग जाएगा यार, पकड़ो जाके। Yes, just का मुझे पता है। नहीं चल नहीं रहा, मेरा खराब है। सच्ची में ख़राब है। हाँ खराब है। I think this is going to be the end of it. So thanks for watching. If you liked it, like and subscribe and do all those things, and share it with your friends, I guess, and comments, especially comment. I really like comments. I hate myself right now. What have I become? But thank you for watching. Bye bye.